हेलो दोस्तों, आज हमारे पास फिर से एक बुलेट आई है स्टैंडर्ड, तो जिसके अंदर इंजन का हेड के अंदर आवाज़ है। दो प्रकार की आवाज़ होती है इसके अंदर, एक क्रैंक की आती है आवाज़, दूसरी आवाज़ आती है हेड के वॉल की। तो चलिए खोल के इसको चेक कराते हैं आपको। तो फाइनली बुलेट का हेड खुल चुका है। ये अगर इसकी गाइडें चेक करते हैं, इसकी गाइडें क्या चेक करें, वॉल ही पूरे खत्म है। वॉल और गाइडें दोनों खत्म है, तो दोनों के दोनों इसकी गाइडें भी डलेंगी और वॉल भी डलेंगे इसके। तो फाइनली हम इसकी हेड करा के ले आए हैं करा दिए से। तो इसमें दिखाते हैं क्या फर्क है। ये देखिए इसकी गाइडें देखना एकदम ओके रिपोर्ट है, और इसके वॉल देखो है ना मजेदार। और यहाँ कोई खुदरपन भी नहीं है जो होता है ना हमेशा। आपको पुराने वॉल दिखा दें, ये वॉल यहाँ से कटे हुए थे, देखे थे यहाँ से कटे हुए हैं, तो हमने वॉल नहीं डाल दी है दोनों की दोनों, और दोनों की दोनों देखिए गाइडें भी नहीं डलवा दी। ये देखिए कंप्लीट होने के बाद आवाज चेक करेंगे। ओके, साउंड सुनिए कैसी लगी आवाज आपको।